चलें दोस्तों, बच्चों की जिद पूरी करने के लिए कहते तो चले देखना, कहते हमसे घर में नहीं बनता खाना, हमने घर में खाना नहीं बनाना, इतने आलसी हो गए मेरे बच्चे देखना। चले गए ये देखना फालतू चीज़ें बनी बुनी खाने के लिए हैं, रोटी सब्जी नहीं खानी, वाला टरम सटरम खाना है। नरवा टाइम पास करके आ गए देखना मेरे चारों मुंडे, चारों लड़के। ठीक है, ये देखो चले पार्टी खा पी के बस आ गए मजे करके। इन्हें आलसी बच्चे